तुम अपने साथ बैटरीज ले जा रहे हो? वहाँ नहीं मिलता ना। पर इतनी सारी बैटरीज का क्या करोगे तुम? इमाजॉन भरी है ना वजिया साउंड, तू सुनेगा घर जाके। कैसी आवाज है? तोहार गोला का, चिड़िया का, कौवा का, ट्रैफिक का। तुम वहां जाके ट्रैफिक की आवाजें सुनोगे? अब तोहार गोला को मिसिंग करेगा तो सुन लेगा कब कब। मैं ना 10वीं में थी जब मैंने अपनी पहली कविता लिखी थी, पापा के लिए। इसमें मेरी आवाज नहीं है ना? अब तुमसे लव थोड़ी करता है, तो पूरा टाइम तुम पे बेस्ट करेगा। उसने एक बार भी पलट के नहीं देखा, शायद अपने आंसू छुपा रहा था। He loved me enough.